This video is sponsored by SBO Digital Marketing. Join SBO Digital Marketing work from home opportunity. Mobile-based part-time job, perfect for students, homemakers, and job seekers. Use your free time to earn. No fixed hours, work at your convenience. Just share and publish content. Simple task, no selling or no referral. Have a Facebook, Instagram, or YouTube account? You are already eligible. Earn daily income with instant payouts. Start from day one. Send your name and qualifications on WhatsApp to 99941044160 and get full details instantly. SBO is helping me getting digitally skilled and independent as well financially. ஸ்கிப் பண்ணாதீங்க பெரிய தப்பு. தினம் 300 ரூபாய் சம்பாதிக்க அரிய வாய்ப்பு. இன்ஸ்டாகிராம், ஃபேஸ்புக் பயன்படுத்த தெரிந்தால் போதும் கண்டென்ட் போஸ்ட் அண்ட் கண்டென்ட் பப்ளிஷிங் மூலமா தினம் 300 ரூபாய் சம்பாதிக்கலாம். இந்த வேலை செய்ய 5 நிமிடம் போதும். ஒர்க் ட்ரைனிங் சப்போர்ட், குரூப் கம்யூனிகேஷன் சப்போர்ட், ஆல் லாங்குவேஜ் கஸ்டமர் லைவ் சாட் சப்போர்ட், முக்கியமா சொந்தமா ஒரு பிசினஸ் ஸ்டார்ட் பண்ற அளவுக்கு உங்களால கற்றுக்கொள்ளவும் முடியும், சம்பாதிக்கவும் முடியும். இந்த வேலை வாய்ப்பு வழங்குவது 5 வருடத்திற்கு மேல ரன் ஆகிட்டு இருக்க நம்ம தமிழ்நாட்டு கம்பெனி ஸ்கூல் ஆஃப் பிசினஸ் ஆர்கனைசேஷன் பிரைவேட் லிமிடெட். மேலும் விவரங்களுக்கு டிஸ்கிரிப்ஷன்ல கொடுத்திருக்க नंबर வாட்ஸ்அப் பண்ணுங்க. हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नेचर लवर। तो आज के इस नेचर लवर वाले चैनल में हम आज कुछ पोस्टर्स देखने वाले हैं दैट इज़ ऑन नेचर एंड ऑल द वर्क दैट we in the lab have done. So this is about the Jri to genes, that is about the ficus plant. ठीक है, ficus elastica. So this is a age old practice of building bridges from roots of ficus elastica by Khasi tribe. The species is also popular in colonial forestry and horticulture. Not much information on natural populations, ecology and genetics are given. Okay, so आप ये पूरा ग्राफ स्टडी कर सकते हो. नेक्स्ट अपॉन वी हैव वाटर वॉस्प, जिस पे मैंने काम किया है और वो वाला जो था वो मेरे लैब वालों ने किया था. सो दिस वन इज़ मेरे आपने पहले के पिक्चर्स में फोटोज़ में सब कुछ देखा होगा, बट टुडे आई एम गोइंग टू थोड़ा सा डिस्क्राइब इन डिटेल विद दिस चार्ट. सो आप इसमें ना बिहेवियरल पैटर्न देख सकते हो, नेस्टिंग बायोलॉजी देख सकते हो और इसका इंट्रोडक्शन भी पढ़ सकते हो. ठीक है, सो बेसिकली इसमें 3 वॉस्प के बारे में बताया गया है: फिमिनस फ्लावोपिक्टिस, डेल्टा कोनोइडियम एंड डेल्टा पाइरिफॉर्म. सो ये 3 जो वॉस्प है, मतलब वॉस्प के और भी टाइप्स होते हैं, स्पीशीज़ होते हैं, बट हमने इनको स्टडी किया था एंड इनके ऊपर जो डेटा निकला है आप देख सकते हो कि इनका नेस्टिंग कैसे होता है. ठीक है, और अगर हमने रेडियोलॉजिकली देखा तो वो कैसे है, और इनका शेप एलिप्सॉइड होता है, गोबलर होता है, ओवॉइड होता है, मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेप्स होते हैं. ठीक है, तो उसके ऊपर भी स्टडी की गई थी, आप देख सकते हो पूरे चार्ट में. एंड देन अबाउट द ग्राफ, उसमें नेस्ट सॉइल और कंट्रोल सॉइल दोनों का अगर हमने देखा तो वो कैसे पैटर्न में मतलब कितने परसेंटेज में फाइनर था सॉइल, वो पता चला कि मतलब ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा था दोनों के बीच में. ठीक है, एंड देन आप देख सकते हो कि एक SEM का इमेज भी है नेस्ट सॉइल का. सो दीज ऑल विल गिव यू अ वेरी गुड डिटेल अबाउट इट. सेम हियर ऑल्सो कम्स द पॉटर वॉस्प और द मड डॉबर. इट वॉज दिस वर्क वॉज रन बाई एन इंटर्न इन आवर लैब एंड इट वॉज लाइक मेजरली इंक्लूडिंग बोथ द थिंग लाइक द मड डॉबर एंड द पॉटर वॉस्प. बोथ हैव सिमिलर काइंड ऑफ थिंग्स लाइक दे मेक मड नेस्ट, बट मड डॉबर का ऐसा हो जाता है कि वो ना सिलेंड्रिकल बनाते हैं और फिमिनस वाले पॉट शेप में बना देते हैं. तो आप इसमें पूरे देख सकते हो और इनका कंक्लूजन भी देख सकते हो कि क्या है कि एक्सपोज नेस्ट जो होता है उनके पास थिकर वॉल्स होते हैं एज़ कम्पेयर टू द नॉन एक्सपोज वाले आपके पॉटर वॉस्प के नेस्ट के हिसाब से. देन यू कैन ऑल्सो स्टडी द रिजल्ट्स इन द बॉक्स प्लॉट काइंड ऑफ ग्राफ एंड दैट इज़ अ वेरी गुड रिप्रेजेंटेशन ऑफ रेंज एंड मीन बिटवीन आउटर वॉल थिकनेस बिटवीन पॉटर वॉस्प एंड मड डॉबर नेस्ट. सो यू कैन ईजिली स्टडी दीज थिंग्स बेस्ड ऑन दिस चार्ट विच वॉज डिस्प्लेड इन poster competition and get a very good knowledge. So thank you for watching this video.